तो हेलो गाइस, मैं मिस्टर फिट आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ, जो कि आज हमारा डे 17 था, जो कि हमारे डे 30 डेज चैलेंज का चल रहा है। और आज हमने चेस्ट मारी और ट्राइसेप मारी, जो कि चेस्ट और ट्राइसेप का पंप बहुत बढ़िया आया था। और हमने आज अच्छी वर्कआउट की और ज़्यादा से ज़्यादा इंटेंशन हमारी मिडल चेस्ट और अपर चेस्ट पे था और ट्राइसेप पे था। तो हमने जो जो किया उससे अच्छा पंप आया, जैसे डंबल प्रेस, इंक्लाइन बेंच प्रेस, इंक्लाइन स्मिथ मशीन और डिक्लाइन करके हमने ख़त्म कर दी। और फिर हमने ट्राइसेप की मारी पुल ओवर, रोप एक्सटेंशन और डिप्स मारे। तो हमारी जो थी एक्सरसाइज बहुत बढ़िया गई। तो हम मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ कल। ओके, बाय, सी यू लेटर।